जय श्री राम दोस्तों। आज हमारे जो एला ड्रम है, इस ड्रम की ऑयल सील चली गई थी दोस्तों। तो दिन में आज ऑयल सील चेंज होने का काम चल रहा था, इस वजह से आज हम कंपनी आए नहीं थे। मैं दिखाता हूँ आपको, ये इसका ऑयल सील का काम हुआ है यहाँ पर। ये है ऑयल सील जो कि इसके अंदर डाल दी गई है। 2 ऑयल सील लगती है इसके अंदर, एक छोटी और एक बड़ी। छोटी वाली ऑयल सील जो ये पुल्ली लगी हुई है, इसकी साफ्ट के ऊपर लगती है। जो बड़ी वाली ऑयल सील होती है वो जो पीछे प्लेट लगी हुई है इसके ऊपर लगती है दोस्तों। तो अभी हमें बताया गया है कि इसमें ऑयल सील डाल दी गई है, तो आप आके ऑयल डाल दो और हम चालू करने की तैयारी करो। ये ऑयल सील है, देखो एक ऑयल सील ये रही जो कि कट गई थी, और एक ऑयल सील ये रही बड़ी वाली। दोनों ऑयल सील चेंज कर दी गई है। अब हम आए हैं इसके अंदर ऑयल डालने के लिए। तो इसके अंदर तकरीबन 15 से 20 लीटर ये एक कैन के अंदर ऑयल है। लगभग 15 लीटर के आसपास होता ही है। 15 दूना 30 और लगभग 5, 7, 8 लीटर ये भी है। लगभग मतलब 35 से 40 लीटर ऑयल है हमारे पास। अब ये हम ऑयल डालेंगे इसके अंदर। ये हमारी मशीन है कंप्लीट